थाने क्राइम ब्रांच पुलिस ने 4 बनावटी पिस्टल के साथ 4 मैगजीन 30 जिंदा कारतूस के साथ मध्य प्रदेश का रहने वाला 20 वर्षीय मुकेश भावला चौहान नामक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि आरोपी मुकेश चौहान मध्य प्रदेश के दगड़खेड़ी गांव का रहने वाला है। यह घर पर रहकर खेतीबाड़ी का काम करता है और अवैध हथियार बनाकर लाख सवा लाख रुपए में लोगों को बेचता है। आरोपी के ऊपर कोनगांव पुलिस में भी गुनाह दर्ज है। पेश है हमारे संवाददाता दिनेश शुक्ला की एक रिपोर्ट। पर्सन है एक्यूज पर्सन मुकेश भावला चौहान। इसको भिवंडी बाईपास के यहाँ संदिग्ध अवस्था में पाया गया। क्राइम ब्रांच को ऐसी खबर थी कि कोई लोग यहाँ गैर कानूनी हथियार बेचने के लिए आने वाले हैं। मुकेश भावला चौहान ये जब वहाँ आया तो पुलिस ने उसको हिरासत में लेके उसकी सर्च ली तो उसमें ये 4 वेपन उसके पोजीशन में पाए गए। ये चारों कंट्री मेड पिस्तल है, उसके साथ 8 मैगजीन है और 30 कारतूस है। ये वेपन मध्य प्रदेश स्टेट में मैन्युफैक्चर किए गए हैं और वो महाराष्ट्र में ठाणे मुंबई के इलाके में एक वेपन के लिए 50,000 से 1 लाख रुपए की कीमत में बेचने के लिए वहाँ आया था। उसको हमने अरेस्ट किया है और उस पर आर्म्स एक्ट के तहत गुनाह दर्ज किया है।